आपको क्या लगता है आपके मरने के बाद आपके रिश्तेदार, आपके दोस्त, आपकी औलाद, आपके भाई बहन कुरान पढ़ पढ़कर आपको बख्शवा लेंगे? आपकी औलाद आपके लिए कुरान पढ़ेगी जो आज आपके कहने पे नमाज नहीं पढ़ती? रिश्तेदार आपके लिए दुआ करेंगे जिनसे आपकी लड़ाई यहीं खत्म नहीं होती? ये दोस्त आपके लिए फातिहा पढ़ेंगे जो दीन और इस्लाम की बात करने पर आपका मजाक उड़ाते हैं? ये बहन भाई आपके लिए सदका खैरात करेंगे जो ईद पर भी नहीं मिलते? ऐ भोले भाले इंसान, खुलूस के जमाने गुजर गए, कयामत करीब है, अफरा तफरी का दौर है। यहां लोग जिंदों को भूल बैठे हैं, मरने के बाद तुझे कौन याद रखेगा? अपनी आखिरत की खुद फिक्र करो, अपने लिए खुद कुरान पढ़ो, नमाज पढ़ो, अपने हाथ से खुद खैरात, सदका और ज़कात करके इस फानी दुनिया से